गले के दर्द और ड्राई कफ के लिए ये दवा बेहद कारगर है। इसको 2 दिन खाने से आपके गले की दर्द और पुराने से पुराना खांसी गायब हो जाएगा। इसके लिए आपको लेना है 1 टुकड़े कच्ची हल्दी और 1 टुकड़े कच्ची अदरक। इसको साफ करके पानी में धो लो। उसके बाद इस दोनों टुकड़े को मुंह में लेकर आहिस्ता आहिस्ता चूस कर खा लो। 2 दिन बाद गले की दर्द और एलर्जी गायब हो जाएगा।